ये दालचीनी, ये इलायची, उसके बाद ये जीरा है, सफेद जीरा जो हमारे घरों में अक्सर इस्तेमाल होता है। कलवंजी मासवाए मौत और बुढ़ापे के हर बीमारी की शिफा है। अदरक आ गया, जिसको कुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया जंजबीला, यानी जन्नत में जो लोग जन्नत में जाएंगे अल्लाह फरमाते हैं उनके लिए अदरक का कावा जी और परिंदों का गोश्त होगा। ये डॉक्टर साहब आज कौन सा कावा बना ये अभी हम बनाएंगे पहले अदरक जीरा और पुदीना का कावा। ठीक है। ये हमने 1 गिलास पानी इसमें डाल दिया। ये कितने कप के लिए? 7 चीजों से यकीन करें कि बहुत सारे छोटे छोटे मसाइल आपके घर बैठे इन्हीं चीजों से हल हो सकते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, ये आजकल बड़ा खवातीन में और इवन के मर्दों में भी माइग्रेन का बहुत प्रॉब्लम है, सर दर्द बड़ा रहता है, कभी आधे सर का दर्द, कभी इससे भी किसी कावे से जो हम बनाएंगे आज को फर्क पड़ने वाला है? हाँ, एक कावा बताएंगे आपको आज बना के, उसमें इस कावे से माइग्रेन खत्म हो जाएगी। सर मेरे पास टाउनशिप से एक बच्ची को लेकर आए उसके पेरेंट्स। पहले उसका वालिद आया, उसने मशवरा किया। जब उसको तसल्ली हुई मेरी बात से तो उसने घर में मिसेस को फोन किया कि रिक्शा करवाओ, इसको ले आओ। जब वो लेकर निकले तो उसकी वालिदा लेकर निकली तो उसको रास्ते में दर्द जो था वो शिद्दत इख्तियार कर गया। ठीक है। अब उसका जो बाप मेरे पास बैठा हुआ था वो कहता सर मैं जाऊंगा अभी वापस ना, कि वो रास्ते में तबीयत उसकी ज्यादा हो रही है तो हमें किसी नियरेस्ट हॉस्पिटल में लेके जाना पड़ेगा। मैं वो क्यों? कहते जी हम इसको लेके जाते हैं किसी हॉस्पिटल में और वो इसको एडमिट करते हैं और ड्रिप लगाते हैं और साथ इसको सोसीगान का एक इंजेक्शन लगाते हैं। मैंने कहा जी सोसीगान तो नींद टाइप होता है बहुत ज्यादा। कहता हाँ जी वो लगाते हैं तो उसके बाद 2-2.5 दिन इसको कोई होश नहीं होती मैं कहाँ हूँ, ये आए हुए करती रहती है बस, बाकी इसको कोई पता नहीं होता। तो 2-2.5 दिन के बाद जब ये फुली वापस अपनी होश में आती है तो फिर इसके कुछ घंटे जो है वो अच्छे गुजरते हैं और उसके बाद फिर इसको आहिस्ता आहिस्ता प्रॉब्लम होना शुरू हो जाती है। मैंने उसे कहा जी आप लेके आए, इसी तरह लेके आए। उसने कहा कि देख लें सर। मैंने कहा नहीं, बुलाएं मुझे उस शिद्दत में भी उसको देखना, चेक करना। खैर उसने अपनी मिसेस को फोन किया कि आप सीधा यहीं पे आ जाए। ऑन द वे तो वो थे, वो खैर आ गए वहां पे। जैसे ही वो आए मैंने उसको नब्ज पकड़ी, चेक किया, जुबान देखी और 1-2 चीजों को देख के मैंने फिजिकली एग्जामिनेशन, तो मैंने उसको ना अपने स्टाफ को बुलाया। मैं फौरन जो है ना फलां कावा आप फटाफट बना के लेके आए, अदरक जीरा और पुदीना जो भी हम बात कर रहे हैं, क्योंकि इस माइग्रेन का ताल्लुक आपके मैदे से, डाइजेस्टिव ट्रैक से और एच पैलोरी के साथ इसका मैक्सिमम ताल्लुक होता है। ओके। अब वो मेरा स्टाफ गया फटाफट हमारे किचन में और वहां से वो 3 चीजों का कावा बना के ला के, अब बिलीव मी के 1 कप कावा हमने उस के वालिदा को दिया कि इस बच्ची को पिलाएं और बच्ची उस वक्त तक ना काफी हद तक मतलब वो ऐसी हो गई थी कि उसे कुछ पता नहीं था कि मैं कहाँ हूं। उसकी वालिदा ने उसको थोड़ा थोड़ा सिप करके उसको वो गर्म कावा जो नीम गर्म पिलाना शुरू किया। नहीं भाई, आधा कप उसने कावा पिया मेरे पास, मेरे कमरे में बैठे हुए। तो आधा कप पीने पे उस बच्ची ने आंखें खोली और वो फिर कहती है कि मैं कहाँ आई हुई और मैं कहाँ हूं। और आधे कप के बाद उसकी दर्द भी रुक गई, इतनी स्पीडली रुकी कि इतनी जल्दी वो सोसीगान इंजेक्शन भी असर नहीं करता था। वो 2-2.5 दिन बेहोश करता था, उसको नींद बेहोशी में गनूदगी में रखता था। अब उसके बाप ने या माँ ने और इस पे और क्या ट्रस्ट मेरे पे करना था? जाहिर है। मैंने उसे कहा कि ये अल्लाह का निजाम सेहत है, देख लें पर इसको, इससे नेचुरोपैथिक, इससे तिब्बे कुरानी, ये है तिब्बे नबी। मुझे कहते हैं जी ओके डन, आप सर दवाई दें, आप दवाई दें, हमने इलाज करना है। वो मैंने कहा मुझे चेक तो कर लेने दें। कहते ये क्या चीज क्या थी जो पिलाई है, ये जादू क्या था, ये हमें भी बता दें। मैंने कहा कोई दवाई थी? मैंने कहा जी कोई दवाई नहीं थी। ये क्या था फिर? मैंने कहा पानी था और उसमें 3 चीजें डाली हैं। वो 3 चीजें कौन सी थी? मैं क्या आपके घर में भी मौजूद है? वो कैसे? मैंने कहा जी अदरक लेना है, जीरा सफेद लेना है और सब्ज पुदीना लेना है। 3 चीजों का हमने कावा बना के यही कप आपको दिया है। मैं कहा ये मेरे पास भी आया पड़ा, मेरे लिए भी आया पड़ा है, वही है। तो मैंने कहा चले मैं अभी ठहर के फिर बनवा के पी लूंगा। मैंने वो कप जो है ना उनके उस बच्ची के बाप को दे दिया। मैंने कहा आप दोनों मियाँ बीवी जरा इसको टेस्ट करें। जब उन्होंने पिया तो कहते हैं यार कमाल चीज है, हम ऐसे चाय के पीछे लगे हुए। तो मैंने कहा जी हम अपनी फितरत और नेचर से हट गए। किसी ने हमें हमारी फितरत और नेचर से हटाया है ताकि ये बीमारियों में रहे इंसान। अच्छा डॉक्टर साहब, ये शैटिका का बहुत प्रॉब्लम आजकल जो खासकर जिनके लॉन्ग आवर सिटिंग्स होती हैं, ऑफिस जॉब है, तो अक्सर प्रॉब्लम आ जाता है। तो इससे बचना कैसे चाहिए और इसका अगर हो जाए तो क्या इलाज करना चाहिए?
लेकिन पहली बात तो ये है कि अगर आप लॉन्ग सिटिंग भी बैठते हैं ना तो आपको थोड़ा सा मतलब अपने आप को उठ के 1-2 मिनट ऐसे कहीं राउंड ले लेना चाहिए। ठीक है। दूसरा, जब भी हम जमीन पे खड़े हों, खड़े होके अगर हम बात कर रहे हो तो हमें दोनों पाँव पे इक्वल वजन रखना चाहिए। ओके। दोनों पे बैलेंस। एक कुछ लोगों को आदत होती है वो राइट पे, कुछ लेफ्ट पे। डॉक्टर तो कहते हैं कि एक आपने एक वजन में पूरा इकट्ठे नहीं रखना सर, लेकिन कंटिन्यू अगर हम सिर्फ एक साइड पे झुके रहें, हाँ, या दूसरी कोई इधर झुकने वाला है तो वो इधर ही वजन डाल के और दूसरी को इजी करके खड़ा रहे, तो वो भी तो गलत है ना। हाँ। आप क्या कर रहे हैं, अपनी अलाइनमेंट को खुद खराब कर रहे हैं। ठीक है। आप सीधे दोनों टांगों पे वजन डाल के खड़े हों, लेकिन कोई 5-7 मिनट गुजर जाए तो उसके बाद थोड़ा सा इधर थोड़ा सा इधर और फिर आप बैलेंस हो जाए। ठीक है। फिर आपकी टांगें टेढ़ी नहीं होंगी ना, अलाइनमेंट खराब हो रही। उसमें होता क्या है, डॉक्टर कहता है ये मोरे का मसला है और मोरा L4 L5 S1 का, और वहां पे वो कहता है जी आपकी नर्व दब गई। बेसिकली वहां से उस जगह से 2 वेन्स, मेन बड़ी वेन्स जो होती हैं नर्व्स, वो निकलती हैं और दोनों टांगों में राइट और लेफ्ट आती हैं। उस बड़ी नर्व्स या वेन का नाम जो है वो है शैटिका, ठीक है, जिसके अंदर ब्लड सर्कुलेशन और उसके अंदर बहुत कुछ जो है ना ब्लड परफ्यूजन रेट जो है वो आता है। अब होता क्या है कि उसके अंदर वहां से एक इन्फेक्शन चली गई, एक इन्फ्लेमेशन या इन्फेक्शन कह लें कोई, वो वहां उस वेन में चली गई। अब जो वो वेन में गई ना तो वो ब्लड सर्कुलेशन में उसी वेन में ऊपर नीचे ट्रेवल कर रही है। ओके। उसको जब तक इन्फेक्शन को कोई खत्म नहीं करता तो उस वक्त तक ये इसका इलाज कोई नहीं कर सकता। जो इसको समझता है वो तो बड़े आसानी से ऐसे कर लेता है। ठीक है। अब मिसाल इसकी दूंगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाना में जब शैटिका किसी को होता था तो तिब्बे नबवी के अंदर लिखा है कि ये जो दुम्बा होता है, दुम्बे की जो चक्की होती है पीछे जो चर्बी से नहीं फैट पीछे लटक रहा होता, आप सल्लम के तिब्बे नबवी में ये इशारे मिलते हैं और करवाए गए बकायदा सहाबा को जिनको ऐसा हुआ। उन्होंने कहा कि उन्होंने फरमाया कि वो जो चर्बी है उसको लेकर आप उसको चूल्हे पे रख के गर्म करके उसको पिघलाएं, अच्छी तरह पिघलाएं और उसको निथार लें, और जो उसमें से वो निकलता है ऑयल टाइप, आपने फरमाया ये सारा इसको पिला दो। अच्छा। मुख्तलिफ टाइम में थोड़ा थोड़ा करके इसको पिला दो, उसका शैटिका ठीक हो जाता रहा। ये तिब्बे नबवी के अंदर है। अब मुझे ये बताएं, आज अगर हम ये किसी को बात करें तो पता क्या कहेगा, वो तो फैट बहुत है, चर्बी बहुत है, मैं मर जाऊंगा, डॉक्टर ने मुझे कहा कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाएगा, डॉक्टर ने मुझे कहा फलां हो जाएगा, डॉक्टर ने मुझे कहा ये हो जाएगा वो हो जाएगा, कोई उसके करीब नहीं जाता। ये वाकई तिब्बे नबवी में सर है। अच्छा। नंबर 2, अब उससे हटके हम बात करते हैं तो ऐसी तिब के अंदर हर्बल में ऐसे इंग्रेडिएंट मौजूद हैं ओके कि जिसमें प्रॉपर जो है वो तिब के अंदर, तिब्बे नबवी के अंदर अरकुन निसा का एक प्रॉपर नुस्खा मौजूद है। अरकुन निसा, इसको अरकुन निसा क्यों कहते हैं? निसा खवातीन को कहते हैं ना, तो अरकुन निसा उसकी वो जो टांग और उसके अंदर चूंकि ज्यादा खवातीन को ज्यादा होता है तो इसलिए अरकुन निसा। और बेहतरीन उसका इलाज, इसको लंगड़ी का दर्द भी कहते हैं कि बंदा उसमें थोड़ा लंगड़ा के। हाँ, ठीक है। अब लोग कहते हैं कि डॉक्टर कहता है इसका ऑपरेशन करा दो, मैं कहता अच्छा ठीक है करवाओ, जाओ करवाओ, क्या होगा वाला। होना क्या है कि उसकी जो टांग है उसकी टांग में वो ऊपर से नीचे तक एक चीरा देते हैं और शैटिका वेन काट देते हैं। ओके, पूरी निकल गई। उसके बाद आपकी टांग श्रिंक भी होगी और साइज में भी कोई 1.5 से 2 इंच के करीब छोटी हो जाएगी। उसके बाद डॉक्टर आपको खुद से एक जूता बना के देगा, फिर डॉक्टर जूते बेचता है। अच्छा, बेचता है, उसकी कीमत लेता है बकायदा। वो क्या करता है कि एक जूते के नीचे मोटा सोल, एडी भी बड़ी और तो बैलेंस करने के लिए, और दूसरा वाला जो होता है जो नॉर्मल टांग होती है उसके नीचे बिल्कुल उसको फ्लैट कर देता है, उसके नीचे कोई एडी और कोई चीज नहीं होती, सोल भी बारीक होता है। फिर इंसान वही जूता पहन के सारी जिंदगी चलता रहता है, लंगड़ाता फिर भी है, थोड़ा या ज्यादा लंगड़ाता फिर भी है। अब ये मैं इसके लिए 2005 के एंड पे मैं आपको एक बात बताता हूं कि डॉक्टर शौकत चांदना एक थे कराची के, और ये कतर के शेखा मौजा जो रॉयल फैमिली की वो है किंग की बेगम है। बेसिकली कतर को सारी को शेखा मौजा संभालती है, देखती है, लुक आफ्टर करती है। तो जो डॉक्टर शौकत चांदना था इनकी मैं मिसेस के इलाज के लिए जाता था
और डॉक्टर शौकत चांदना जो है ये पीएचडी डॉक्टर था, मतलब ये दूसरा मेडिकल डॉक्टर नहीं था। लेकिन इसने मैनेजमेंट में पीएचडी के बाद इसने डीलेट की डिग्री ली हुई थी अमेरिका से। मेरा बड़ा अच्छा फ्रेंड था। इसकी मिसेस को एक प्रॉब्लम होगी तो ये मुझे बाई ईयर बुलवाता, मैं जाता, देखता, वीजा भेजता, टिकट भेजता, और चूंकि मेरा फ्रेंड था लेकिन इलाज उसकी मिसेस का मैंने शुरू किया। इसने मुझे एक दफा कहा कि यार हमारे शेखा मौजा जो है ना, इसको ये एक शटीका पेन है और मोरे का इशू है और वो जा रही है जी अमेरिका ऑपरेशन करवाने के लिए, और वहां वो कहते हैं जी इतने पैसे लगेंगे और इतनी देर टाइम लगेगा। मैंने कहा सर आपकी तो डेली उसके साथ मीटिंग होती है। चूंकि शेखा मौजा ने शौकत चांदना को दुबई से उठाया, वहां ले गया, दुबई को झुग्गियों से उठाकर इस लेवल तक लाने वाला शौकत चांदना था, इतनी तरक्की कराने वाला। तो जब यहाँ इसका काम पूरा हुआ तो फिर शेखा मौजा इसको कतर ले गई और उसने कहा कि तुम कतर में, मैं तुम्हें फ्री हैंड देती हूँ, जो करना है करो, पर मुझे कतर को ऊपर ले जाओ। अब आज कतर जहां भी जिन बुलंदियों पे पहुंच गया हुआ है डॉक्टर शौकत चांदना के वजह से। तो उसका चूंकि शेखा के साथ बहुत ताल्लुक था, तो उसने मुझे कहा कि सर इसका इलाज हो सकता है। मैं हो जाएगा। कहता जी आप आए, मैं शेखा से बात करता हूँ। शेखा से उसने बात की और मुझे उसने 2005 के एंड पे शेखा मौजा के लिए इलाज के लिए बुलवाया। मैं स्टेट गेस्ट था उनके पास वहां पे। अच्छा। मैं गया तो उन्होंने कहा जी इलाज, मैंने कहा जी हो जाएगा, शुरू करें। मैं बताया, सारी बात की। उन्होंने कहा जी मैं जाके दवाई बनवा के भेजूंगा। उन्होंने कहा जी आप इधर ही अभी 5-7 दिन हमारे स्टेट गेस्ट नहीं जा सकते दवाई बना के दवाई जिवें आज ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ को खावा बनवाना है। उन्होंने कहा जी करें। मैंने कहा सर दवाई तो वहां बननी है पाकिस्तान में, मैं इंग्रेडिएंट बताऊंगा, करूंगा, हो जाएगी। उसने कहा सर मसला ही कोई नहीं, कतर एयरलाइन हमारे अपने जहाज आते हैं, तुसी दवाई बनवाओ। मैं कहा जी ठीक है। मैंने कहा मेरी बात करवाओ। मेरे स्टाफ से बात हुई पाकिस्तान में, उन्होंने दवाई बनाई, तैयार की, और कतर एयरलाइन का जो हेड था लाहौर का वो गया, उसने दवाई पकड़ी और पायलट को दे दी। पायलट ने 4-6 घंटे बाद जब वो फ्लाइट लेके, जब भी उसकी बारी आई, जो भी था वो चला गया। दवाई वहां पे पहुंच गई। जब वहां दवाई पहुंची तो वो हमारे तक आ गई। उन्होंने कहा लो जी दवाई आ गई है, तुसी जानो तो थोड़ा पेशेंट। सर 5 दिन में शेखा को मेरे अल्लाह ने शिफा दी थी। उसको फर्क पड़ा शैटिका से। और उसने कहा कि ओके डन, मुझे समझ आ गई है, मैं ठीक हो सकती हूँ। सर शेखा ठीक हुई और शेखा ने उसके बाद कहा कि व्हाट्स यू वांट। जो मैं कहता ना बादशाह कहता मंग की मंगना है, तुसी माफी मांग ली। मैं क्या जनाब अल्लाह भला करे, मैंने क्या लेना है। मैं क्या सिर्फ दुआओं में याद रखिएगा। मुझे फीस फूस नहीं दी सर, कुछ भी नहीं। वो दे रहे थे, मैंने कुछ नहीं लिया। मैं कुछ और चाह रहा था वहां पे कि यहाँ के लोगों को इस तरीका इलाज की तरफ लाएं और इनके लिए फैसिलिटेट करें। मैं उस पे था। खैर उन्होंने कहा जी नहीं, फिर भी मैं कहा जी कुछ भी नहीं। उन्होंने मुझे वहां की रेजिडेंट वीजा जो होता है ना, या नेशनलिटी तक की ऑफर की। मैंने कहा जी जरूरत नहीं है। अब पछता रहे होंगे। नहीं इतना कोई मसला नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह आज भी शौकत चांदना के साथ अच्छा ताल्लुक है, कोई ऐसा इशू नहीं। अच्छा। वो नहीं बात है। अच्छा डॉक्टर साहब, इसका मतलब है कि सारी क्रक्स ऑफ द मैटर अगर इससे हो जाए तो डॉक्टर तक पहुंचने से पहले क्या क्या छोटे मोटे जो भी चीजें आपको इलाज कर लेने चाहिए? देखिए इलाज में उसमें यह है कि 1 पाव जैतून का तेल ले लें, आधा पाव तारा मीरा का तेल ले लें, और उसमें आप जो है ना वो 2 बोतल आयोडेक्स आपको मार्केट से मिलती है वो ले लें। इन तीनों चीजों को मिक्स कर लें और इसके साथ मसाज करें उसकी पूरी टांग पे, मोरों पे। इवन दो कि ये फालज के जिनके पट्टों के मसला है, फालज है, या जिनके जो कमर दर्द का प्रॉब्लम वो भी उस पे जिनके फेशियल पैरालिसिस है, चेहरे का फालज, लकवा जिसको कहते हैं वो है, या आपके जोड़ों में, पट्टों में कहीं भी दर्दें और खिंचाव है, ये बेहतरीन चीजें हैं जो 3 आपको दी हैं। कितनी देर लगाना है इसको? किस तरह गर्म करके मालिश करनी है? वैसे नहीं वैसे ही आप उसको इन चीजों को मिक्स किया वो अच्छी तरह मसाज करें, बहुत ज्यादा जोर नहीं लगाना, अच्छी तरह मसाज करें। ये दवाई जो बनेगी इसकी ये उसमें रब हो जाए अच्छी तरह। और उसके बाद उसके ऊपर कोई गर्म पट्टी वगैरह लपेट लें, या उसको अपने आप को कंबल से, उस एरिया को कंबल से लपेट लें। और अच्छा एक चीज हमारे यहाँ जो बीमारी सबसे बड़ी है, ये जो एसी, ठंड और ठंडी चीजों का इस्तेमाल, और फिर हम खाम खा में बहुत ज्यादा ठंडी चीजें खाते हैं। वो ठंड मौत है, मौत की तरफ लेके जाती है। हरारत जिंदगी है, जिंदगी की तरफ लेके आई। हमारे यहाँ लोग ठंडी चीजों पे कमाल के लगे हुए, कहते गर्मी बड़ी है ठंडी चीज खा लो, गर्मी बड़ी है फलां ठंडी चीजें पी लो, और खुद ब खुद लगे हुए हैं ऐसी चीजों को लगे हुए। आप अंदाजा कर लीजिए कि मैंने पिछले दिनों एक सुना, मुझे कहता जी वो आपका एक पॉडकास्ट में सुना था, तो कहता जी मुझे बाद में अब होश आई है कि मुझे मेरे जोड़ों में और पट्टों में दर्दें क्यों शुरू हैं। वो क्या कर रहा था,
चिया सीड ले रहा था, उसके साथ तुख्म लंगा ले रहा था और उसके अंदर इसबगोल रहा। तीनों चीजें वो कहता मैं पानी में मिक्स करके रात को भिगो देता था और सुबह उठ के कहता जी मैं खाली पेट पी रहा था। मैं क्या ये तेनों केड़े हकीम ने आखे सीख के पीना है? कहता बस वो आजकल सोशल मीडिया पे बड़ा रोल है कि जी चिया सीड बहुत अच्छा हो गया, फलानी चीज अच्छी है, फलानी चीज अच्छी है और इसको करें। वो मैं कहा भाई जिसका काम उसी को साजे, पहले किसी मरीज पहले किसी हकीम नु, तबीब नु, मुआलिज नु, नेचुरोपैथ नु, किसी नु नेचुरोपैथिक डॉक्टर नु, किसी माहिर फितरत नु पहले नब्ज वाओ, फिर वो दसे कि ਤੁਹਾਡੀ ਮਜ਼ਾਜ ਦੇ ਮੁਤਾबिक ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਚਾਹੀਦਾ। ਹੋ ਸਕਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਮਜ਼ਾਜ ਦੇ ਮੁਤਾबिक ਬਾਹਰ ਭਾਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਜੈਕਬਾਬਾਦ ਸਿੱਬੀ ਚ ਬੈਠੇ ਹੋ ਜਿੱਥੇ ਦਰਜਾ ਹਰਾਰਤ ਏਸ਼ੀਆ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਹੋ ਸਕਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉੱਥੇ ਨਬਜ਼ ਫੜ ਕੇ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਖੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪਿਸਤਾ ਖਾਣਾ ਹੈ, ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਖੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਕਾਜੂ ਖਾਣਾ ਹੈ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਆਖੋਗੇ ਇਹ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਗਰਮ है। तो वो डिपेंड करता है ना क्या? आपके अंदर ग्लेशियर है। अब कोई कहे कि ये जून जुलाई में तो नहीं खाया जा सकता, तो आओ चलते हैं फिर नारायण के गान जब झील सैफल लोग पे बैठे होंगे खाया जाएगा कि नहीं? वहां जून जुलाई नहीं, ठीक है। बाबू सटाप पे चलते हैं तो अब इन दिनों भी बर्फबारी हो जाती है, अभी अगले महीने 2 महीने में भी कोई पता नहीं बर्फबारी हो जाती है वहां भी। तो जब वहां पे तो वहां जून जुलाई नहीं होती, वहां ठंड। आपके अंदर अगर ठंड है तो कुछ चीज जम चुकी है, रुक रही है, तो आप उसको हरारत से पिघलाएंगे या ठंडी चीजें देंगे कि जून जुलाई है ठंडी चीजें खा लें? तो मार रहे हैं हम अपने आप को। अच्छा, ये नाज़रीन डॉक्टर साहब ने अगर आपको या किसी आपके दोस्त को जानने वाले को शैटिका का प्रॉब्लम है तो उसका मैंने डॉक्टर साहब से पूछा तरीका इलाज, वो यकीनन आपको समझ में आ गया होगा। डॉक्टर साहब हमारी काफी गुफ्तगू हो चुकी, तो आज फिर चलें उसकी तरफ किचन में? हाँ चलते हैं। चलें नाज़रीन, अभी आज जो कावा हम बनाने जा रहे हैं वो कावा आपको दिखाएंगे और डॉक्टर साहब अभी कावा बना रहे हैं। ये दालचीनी, ये इलायची, उसके बाद ये जीरा है, सफेद जीरा जो हमारे घरों में अक्सर इस्तेमाल होता है। कलवंजी मासवाए मौत और बुढ़ापे के हर बीमारी की शिफा है। अदरक आ गया, जिसको कुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया जंजबीला, यानी जन्नत में जो लोग जन्नत में जाएंगे अल्लाह फरमाते हैं उनके लिए अदरक का कावा जी और परिंदों का गोश्त होगा। ये डॉक्टर साहब आज कौन सा कावा बना रहे हैं? ये अभी हम बनाएंगे पहले अदरक, जीरा और पुदीना का कावा। ठीक है। ये हमने 1 गिलास पानी इसमें डाल दिया। ये कितने कप के लिए? 7 चीजों से यकीन करें कि बहुत सारे छोटे छोटे मसाइल आपके घर बैठे इन्हीं चीजों से हल हो सकते हैं